बहुत वेट करवाया यार आप लोगों ने, पर यहां तक आ ही गए हो तो मतलब ये हुआ कि आपको अपनी जान की परवाह है। गुड। पता आपकी जान कौन लेना चाहता है? आप खुद। आप खुद अपने सबसे बड़े दुश्मन हो। आपके अंदर की आवाज हर सुबह आपको कहती है, उठ जा दोस्त, आधा घंटा एक्सरसाइज कर ले। आप क्या कहते हो? नहीं, कल करो। कल फिर वही आवाज बेचारी आपको याद दिलाती है, भाई कुछ नहीं तो वॉक ही कर ले। आप कहते हो नहीं, आज संडे है, मंडे को करेंगे। जब आप रसगुल्ले गटक रहे होते हो तो वही आवाज फिर कहती है, भाई रुक जा, कितना माल ठूसेगा। पर आप सुनते कहां? तो आपका दुश्मन कौन हुआ? आप खुद। अब भी वक्त है, समझ जाओ। आज मैं आपको 5 छोटे नुस्खे बताऊंगा, समझ लोगे तो जिंदगी बदल जाएगी आपकी। ए दरवाजा खोल। 1 मिनट। अब समझ लो ये आप हो। ए दरवाजा खोलना है। दूसरों की नहीं, अपनी टांग का इस्तेमाल करो। दरवाजा खुद खोलो। अरे एक्सरसाइज नहीं करते हो तो कम से कम ये छोटे छोटे वॉक तो कर लो। तू एक बार और घंटी बजाना, मुझे वॉक करना है। बजा बजा। लिफ्ट की बजाय सीढ़ियां ले लो। वॉक करने के लिए छोटे बहाने ढूंढो। 5वें माले पे घर है मेरा। अरे कम से कम 2 फ्लोर तो चढ़ लो, उसके बाद लिफ्ट ले लेना। हाँ। धीरे धीरे तुम्हारी एनर्जी बढ़ेगी। फिर दिन में कम से कम आधा घंटा योगा, डांस, जिम या वॉक जरूर करना। मीठा और नमक कम करो। अगर कम नहीं कर सकते तो आधा करो। 1 चम्मच की बजाय आधा। अरे अरे रुको, गुलाब जामुन गटकने का मन करे तो एक पूरा नहीं, एक छोटा सा टुकड़ा खा लो। अंकल जी। अंकल जी अगर डायबिटिक है तो उनको मीठा बिल्कुल नहीं। ओके? कुछ नहीं। तले हुए खाने से बिल्कुल दूर भागो। अगर ऐसा लगे कि तुम इच्छा नहीं मार सकते हो तो फैसला करो कि हफ्ते में सिर्फ 1 दिन थोड़ा सा खाओगे। सैटरडे या संडे फिक्स कर लो। संडे। भाई साहब मजे से खाओ। बस सिर्फ इतना ध्यान रहे कि आपकी प्लेट में हर वक्त सब्जी की मात्रा दूसरी चीजों से ज्यादा हो। ज्यादा। भाई साहब आप सुपरमैन की फैमिली से नहीं हो। कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, ये सारी बीमारियां आपको हो सकती है। अगर आपकी उम्र 35 के ऊपर है तो साल में 1 बार ब्लड टेस्ट जरूर करवाइए। अपने डॉक्टर से मिलो या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ ग्रेटर मुंबई के क्लिनिक्स में जाओ। पूरे मुंबई में कई क्लिनिक्स हैं जहां आप फ्री ब्लड टेस्ट करवा सकते हो। आप अपना भविष्य तो नहीं बदल सकते, पर आदतें जरूर बदल सकते हो। आदतें बदलो, भविष्य अपने आप बदल जाएगा। बात बड़ी सिंपल है भाई, मेरे साथ हुई है। मैंने अपनी बॉडी का ख्याल रखा, अब मेरी बॉडी मेरा ख्याल रखती है।